सर्दी का सीज़न स्टार्ट हो चुका है, साथ ही में आ गई है बहुत सारी बीमारियाँ जैसे सर्दी, खाँसी, बलगम, कफ, गले में दर्द होना, वायरल इन्फेक्शन होना। इससे छोटे ही नहीं, बड़े भी इससे इन्फेक्टेड होते हैं और ऐसे में हम बार-बार डॉक्टर के पास जाना पसंद नहीं करते हैं। ऐसे ही कुछ इंग्रेडिएंट्स हमारे किचन में मौजूद है, जिससे हम बनाएँगे आज एक ऐसी इफ़ेक्टिव रेमेडी जो 1 से 2 महीने के बच्चों से लेकर बूढ़ों तक को ये बहुत ही फायदेमंद रहेगी। सर्दी खांसी इन्हें नहीं होगी, पुराने से पुरानी खांसी में भी राहत मिलेगी। तो चलिए देर किस बात की, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमें इसके लिए चाहिए छोटी सी कढ़ाई या पैन। गैस को ऑन कर लेंगे और अब मैं यहाँ लूँगी 10 से 15 काली मिर्च। काली मिर्च बहुत ही पोषक तत्व पाए जाते हैं इसमें। ये काली मिर्च स्वास्थ्य के लिए एक औषधि मानी जाती है। तो जब पैन थोड़ा सा गर्म हो जाए तब हम इसे डाल देंगे पैन में। इसमें पेपरिन नामक तत्व होता है, जिसके कारण इसका स्वाद बड़ा अनोखा होता है। तो इस तरह से हम इसे पैन में डाल के एकदम स्लो फ्लेम पे रखना है हमें। और फिर अब हम यहाँ लेंगे 7 से 8 लौंग ले लेंगे, यहाँ क्लव्स जिसे बोलते हैं, हम ये ले लेंगे और इसे भी अब हम ऐड कर लेंगे इसमें। और अब हमें इसे धीमी आंच पे इसे रोस्ट करना है। काली मिर्च में विटामिन, फ्लेवोनॉइड्स, एंटीऑक्सीडेंट्स, कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन, पोटेशियम, मैग्नीशियम, विटामिन सी पाया जाता है। काली मिर्च कैंसर और टीबी जैसे खतरनाक बीमारियों से भी आपके शरीर की रक्षा करता है। ये गले के दर्द के लिए बहुत ही अच्छी औषधि है, जो आपको सर्दी, जुकाम, बदन दर्द में आराम दिलाएगी, क्योंकि इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ है, जो आपके इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करेगा और आपको खांसी में ये राहत देगा। तो इस तरह से हम इसे रोस्ट कर लेंगे अच्छी तरह से। लौंग अपने महक से जहाँ स्वाद बढ़ाने का काम करती है, वहीं ये ऐसी भी बीमारियां ठीक करने में कामगार साबित हुई है जो लंबे समय से आप जिससे परेशान हैं। इसमें प्रोटीन, आयरन, कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम, सोडियम एसिड जैसे भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। लेकिन क्या आपको पता है, कई बीमारियों को जड़ से भी खत्म करने में लौंग कारगर साबित हुई है। ये आपके छाती में जमा कफ, बलगम को हटाने का काम करेगी, आपकी सर्दी खांसी में आपको राहत देगी, गले में जो दर्द है, इन्फेक्शन है, उसे ये खत्म करेगा। छोटे बच्चों के लिए स्पेशली बहुत ही इफेक्टिव है, क्योंकि उनके छाती में बलगम बढ़ जाता है। तो ये रेमेडी उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव साबित होने वाली है। बूढ़ों के लिए भी, क्योंकि इनकी इम्यून सिस्टम बहुत ही वीक हो जाती है इस टाइम। तो इस तरह से इसे अच्छी तरह से आप रोस्ट कर लीजिए। जैसे मैं बता रही हूँ, आपको एक स्मेल से आने लगेगी और इसका कलर भी चेंज होने लगेगा। हमें तब तक इसे रोस्ट करना है। इसे रोस्ट करने के लिए आप को 3 से 4 मिनट लग सकते हैं, एकदम स्लो आंच पे कर लीजिए। तो इस तरह से देखिए, मैंने यहाँ रोस्ट कर लिया है इसे। तो देखिए, ये रोस्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल दूंगी। हम इसे कढ़ाई में नहीं छोड़ सकते, अदरवाइज ये ज़्यादा देर रोस्ट हो जाएगा, जल सा जाएगा। तो इसलिए अब हम इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे। तो देखिए, मैंने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है एक छोटी बाउल में। और अब इसे कम्प्लीटली ठंडा होने के बाद आप पीस लीजिए। तो देखिए, मैंने यहाँ पीस लिया है फ्रेंड्स। और अब हमें चाहिए यहाँ सेंधा नमक। यस, हम सेंधा नमक डालेंगे इसमें। थोड़ा सा आपकी जितनी क्वांटिटी है आप उसके हिसाब से आप नमक डालिए और इसे अच्छी तरह से आप मिक्स कर लीजिए, मिला लीजिए। बिल्कुल भी एक साइड नमक नहीं रहना चाहिए, एकदम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लीजिए। आप प्रॉपरली तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। इस रेमेडी के लिए हमें सेंधा नमक ही चाहिए। सेंधा नमक आपके गले में दर्द, गले में खराश में बहुत राहत देने वाला है। तो इस तरह से इसे मिक्स कर लीजिए। अब हमें चाहिए यहाँ हनी। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि आपको कैसे क्वांटिटी में देना है। जो 1 से 2 महीने के छोटे से बच्चे होते हैं, उनको ये चुटकी भर देना है आपको हनी के साथ। देखिए, इतना ही देना है, चुटकी भर हनी के साथ। 2 बार चटाइए सुबह शाम। और जो थोड़े बड़े बच्चे हैं, जैसे 2-3 साल के बच्चे हैं, उनको आप 2 चुटकी दे दीजिए। देखिए, इतना दे दीजिए, 2 चुटकी भर के दे दीजिए और हनी के साथ उनको दीजिए। और जो बड़े हैं वो आधा चम्मच तक ले सकते हैं।
कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हनी के साथ वो भी ले सकते हैं, सुबह शाम रात को सोने से पहले ज़रूर लें, आपको काफ़ी राहत मिलेगी। देखिए हमारा इफ़ेक्टिव रेमेडी बन के रेडी है सर्दी खांसी के लिए। बड़े लोग हनी को स्किप भी कर सकते हैं, पानी के साथ भी डायरेक्टली ले सकते हैं या दूध के साथ भी ले सकते हैं। तो ये इतनी इफेक्टिव रेमेडी बन के रेडी है कि छोटे से लेके बड़ों तक सबको ये काम आएगी। ये आप रेमेडी इजीली आप घर पे बना सकते हैं। देखिए हार्डली मेरे 2-3 मिनट में ही ये बन चुकी है रेमेडी। और अब हम इसे स्टोर भी करके रख सकते हैं, तो आप स्टोर करके रखिए, फिर जब भी आपको खाना है आप हनी के साथ इसे मिला के खा लीजिए। तो इसे इस तरह से एयरटाइट कंटेनर में आप स्टोर करके रख दीजिए और इसे बाहर ही रखना है, फ्रिज में नहीं रखना है। इसे अच्छी तरह से बंद कीजिए। तो कैसे लगा आपको ये वीडियो, ट्राई करके मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। सर्दी खांसी में आपको काफ़ी राहत मिलने वाली। तो कैसे लगी आपको ये मेरी आज की रेमेडी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।